Welcome to first challenge of our channel. फर्स्ट चैलेंज। तो अभी आपने लास्ट व्लॉग देखा रहेगा, तो मैंने यहाँ पे एंड किया था। यहाँ पे मैंने चैलेंज स्टार्ट किया। चैलेंज है हमारा, आपने टाइटल देख लिया रहेगा, 24 आवर्स इन ट्रेन। तो हम लोग है 24 आवर्स सच्ची में। हम लोग अभी झांसी से जा रहे हैं पुणे तक 24 आवर्स है डिस्टेंस। तो हम लोग पूरा ट्रेन में रहने वाले हैं, 1 सेकंड में बाहर निकलने वाले हैं। बहुत एक्साइटिंग होने वाला है। मैं आपको अभी टाइम बता रहा, देखो टाइम हो रहा है अभी 12:10 12:20, उसके हिसाब से आप पकड़ लो। 12:20 हो रहा है अभी एग्जैक्ट। तो कल हम लोग 12:20 को एंड करेंगे व्लॉग। बहुत मज़ा आने वाला है। क्या करने वाला है, पूरा दिन ट्रेन में 24 आवर्स। बहुत चैलेंजिंग है भाई। लिटरली मैं ब्लॉग बंद करके सोया, मतलब जितना पार्ट शूट करना था वो करके सोया। उसके बाद फिर एडिट किया वीडियो, फिर अपलोड पे डाला पिछला ब्लॉग। ओके, तो उसके बाद फिर मैं सोया और उसके बाद 8:30 बजे उठा। अभी आपको मैं प्रूफ भी दिखा रहा हूँ। देखो किधर है, ये देखो 8:32 दिख रहा है आपको 30 में। हम लोग कल चढ़े थे ट्रेन में 12 बजे और बहुत लेट हो गया ट्रेन। लिटरली 26 to 28 आवर्स की होगी ये ट्रेन। 4 बजे आने वाले हम पुणे पर। ये देखो अभी हम लोग मनमाड़ में, हमने वड़ा पाव लिए और बहुत सब उठ चुके हैं हमारे पार्टनर्स में। ओके भाई मैं कितना शूट करता, मैं लिटरली सो गया। उसके बाद 8:30 बजे उठा। मैंने बोला क्या चल रहा है। पापा ने मुझे बताया रात को उन्होंने ऑर्डर किया था खाना, तो अभी मिठाई भी पड़ी है अभी तक। वड़ा पाव खा के मैं आपको नाश्ते में मिलता हूँ। क्या कुछ खा ब्रिज पे ब्रिज, ये देखो बहुत ज़्यादा। अब ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, चली गई इतनी जल्दी। ये देखो ये शायद अभी हम लोग नॉट श्योर 25% चांसेस है कि हम लोग अहमदनगर में लैंड करें, मतलब वहाँ पे उतरे, क्योंकि वहाँ पे मेरी मासी रहती है। उन्होंने रिक्वेस्ट करके शायद मना लिया है। ठीक है, तो शायद 24 होएगा एक्चुअली, क्योंकि 12:30-1 बजे हम लोग लैंड करेंगे नगर में और पुणे में 2:30 4 o'clock। ठीक है, तो मैं मिलता हूँ अगर कुछ डिसाइड हुआ तो। कि हम लोग नगर में उतर रहे हैं और आधा घंटा है हम लोगों को पहुँचे में नगर में, क्योंकि मैं एक्साइटेड हूँ। मेरा कजिन है छोटा सा 1-2 years का, नाच रही है कि हम लोग नगर में जा रहे हैं। आपको एक आपने 4th व्लॉग देखा रहेगा, तो एक बोनस व्लॉग दे रहा हूँ मैं 4th के ऊपर, जो कि आपको पता चलेगा 5th व्लॉग में क्यों दे रहा हूँ मैं और कहाँ पे। ओके, सो बहुत स्पेशल, वो ट्रिप से भी ज़्यादा स्पेशल है। उससे आप अंदाज़ा लगा लो कितनी एक्साइटमेंट है। ओके, सो मैं मिलता हूँ आपको ब्लॉग में। तब तक बाय बाय। अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। ये सच्ची में 24 आवर्स चैलेंज था। 24 आवर्स से एक्चुअली 25 आवर्स हो चुका है, क्योंकि ना हमने ज़्यादा दिखाया नहीं है, क्योंकि आधा टाइम हम लोग सो गए थे। हाँ, क्योंकि कुछ करने को था। ओके चलो मैं आपको मिलता हूँ 5th व्लॉग में।